the hell? لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وسيدنا ونبينا وشفيعنا أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم المعين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. صلوات على محمد وعلى محمد. गुजारिश तो करना पड़ेगी, इसके बगैर जो है करीब आने के लिए तैयार नहीं है। सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। आसनुल खालिकीन अपनी तख्लीक के सबसे हसीन शाहकार इंसान के बारे में इरशाद फरमा रहा है, हमने इंसान को बेहतरीन साख पर पैदा किया, हमने इंसान को बेहतरीन अंदाज पर खल्क किया, बालफज दीगर हमने इंसान को बेहतरीन सलाहियतों से नवाजा। इस आयत के अंदर तख्लीक इंसानी का बयान तो ज़रूर है, लेकिन ये बयान तफसील के साथ नहीं है, इजमाल के साथ है, यानी इख्तिसार के साथ। खालिक इंसान के बारे में इतना फरमा रहा है कि हमने इंसान को बेहतरीन अंदाज पर पैदा किया, बेहतरीन साख पर खल्क किया। इस बयान को तफसीली बयान नहीं कह सकते, इजमाली बयान कह सकते हैं, इख्तिसार के साथ कह सकते हैं। लेकिन जब इसी इंसान की तख्लीक का बयान सूरह मोमिनून में आया तो वह कदरे तफसील के साथ आया, वजाहत के साथ आया। सूरह मोमिनून, सूरह मोमिनून में इरशाद हुआ हम इंसान के नुक्ते वजूद को निया खाने रहम के अंदर महफूज करते हैं। इसके बाद इरशाद हुआ फिर यही नुक्ते वजूद है जिसे हम खूने बस्ता की शक्ल दे देते हैं। इसके बाद इरशाद हुआ फिर यही खूने बस्ता है जिसे हम पार्चे गोश्त की शक्ल दे देते हैं। फिर इरशाद हुआ यही पार्चे गोश्त है जिसके अंदर हड्डियों को सुतून कायम कर देते हैं। फिर इरशाद हुआ पकसाना लिजामा लामा, फिर यही हड्डियां हैं जिनके ऊपर हम गोश्त का गिलाफ चढ़ा देते हैं। सुम्मा इंशाना हो खलका नाकर, पर इंसान को हम एक नई आफरीनर से माला माल कर देते हैं। देखिए इन आयात में भी तख्लीक इंसानी का बयान है मुसलसल,
لیکن یہ بیان تفصیل کے ساتھ ہے، اختصار کے ساتھ نہیں ہے. کہ خالق کا بیان کس انسان کے بارے میں، جسے اس نے کہاں سے بنایا. یہ پہلی میری تقریر کو ذہن میں رکھیں، مٹی سے بنایا. منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم، ہم نے تمہیں مٹی سے بنایا ہے، ہم تمہیں مٹی کی طرف واپس بلانے والے ہیں. اسی انسان کے بارے میں خالق کہہ رہا کہ ہم نے انسان کو بہترین انداز پر پیدا کیا. تو یہ خالق کا اعلان کس انسان کے بارے میں ہے، جسے اس نے مٹی سے بنایا. اور پھر اسی انسان کے تخلیقی مراحل کو بتایا جا رہا کہ ہم نے انسان کو اس طرح سے بنایا. پہلے نقطہ وجود ہے جو صفحہ رحم پر قائم ہوتا، پھر یہ نقطہ وجود ہے جسے خون بستہ کی شکل دے دی جاتی، پھر یہی خون بستہ ہے جس پارچہ گوشت کی شکل دے دی جاتی، پھر یہی پارچہ گوشت ہے جس کے اندر ہڈیاں قائم کر دی جاتی ہیں، پھر یہی ہڈیاں ہیں جن کے اوپر گوشت کا غلاف کرا دیا جاتا ہے، اور پھر انسان کو تخلیق کی منزل کمال تک پہنچا دیتے ہیں. تو یہ خالق کا اعلان کس انسان کے بارے میں ہے، جسے اس نے کہاں سے بنایا؟ مٹی سے. جی دیکھیے، خالق نے یہ بھی بتایا کہ ہم نے تمہیں مٹی سے بنایا، اور ان آیات نے بتایا کہ ہم نے تمہیں اس طرح سے بنایا. پہلے بتایا مٹی سے بنایا، اور سورہ ممنون میں بتایا کہ ہم نے تمہیں اس طرح سے بنایا. دیکھیے، خالق نے دونوں باتیں بتا دی، مٹی سے بنایا یہ بھی بتا رہے ہیں، تمہیں اس طرح سے بنایا یہ بھی بتا رہے ہیں. اگر بہت زیادہ چیزوں کے ایجاد کرنے والے ہو اور اپنی ایجادات پر مغرور ہو چلے ہو، تو ہم تمہیں دونوں باتیں بتا رہے ہیں، مٹی سے بنایا یہ بھی بتایا، اس طرح سے بنایا یہ بھی بتایا. اگر اپنی ایجادات پر مغرور ہو چلے ہو تو ذرا اپنے جیسا انسان بنا کر دکھا دو. صلوات پڑھ دے محمد والے محمد کے اوپر. اپنے جیسے انسان بنا کر، ہم نے دونوں باتیں بتا دی، مٹی سے بنایا یہ بھی بتایا، اس طرح سے بنایا، اپنے جیسے انسان بنا کر دکھا دو. اور تخلیقی اعتبار سے انسان کا اپنے جیسا انسان بنا لینا یہ ناممکن. میں پوری ذمہ داری کے ساتھ عرض کر رہا ہوں، پورے اعتماد کے ساتھ، تخلیقی اعتبار سے انسان کا اپنے جیسا انسان بنا لینا یہ ناممکن. لیکن تخلیقی اعتبار سے نہیں، اخلاق و کردار کے اعتبار سے بھی اپنے جیسا بنا لینا یہ بھی مشکل نہیں، مشکل تر. جی بات ذہنوں تک پہنچی، جملہ پھر دوہرا رہا ہوں، تخلیقی طور سے اپنے جیسا انسان بنانا یہ انسان کے لیے ناممکن، لیکن تخلیقی اعتبار سے نہیں، اخلاق و کردار کے اعتبار سے بھی دوسرے انسان کو اپنے جیسا بنا لینا یہ بھی مشکل نہیں، مشکل تر. اخلاق و کردار کے اعتبار سے دوسرے انسان کو اپنے جیسا بنا لینا اتنا مشکل کہ انسان دوسروں کو نہیں، اپنی گود کے پالے بچوں کو اپنے جیسا نہیں بنا پاتا. صلوات بھیج دے محمد والے محمد کے اوپر. دوسروں کو نہیں، اپنی گود کے پالے والے بچوں کو نہیں بنا پاتا. یہ آپ اور ہم، جی جملہ حلیہ سماعت کرنا چاہتا ہوں، یہ آپ اور ہم اخلاق و کردار کے اعتبار سے ہم اپنی اولاد کو اپنے جیسا نہیں بنا پاتے، یہ آپ اور ہم. لیکن کتنا یگانہ روزگار ہے وہ معلم و مربی. دیکھیے، اخلاق و کردار کے اعتبار سے ہم اپنی اولاد کو اپنے جیسا نہیں بنا پاتے، لیکن کتنا وحید اثر ہے وہ معلم و مربی جس نے دنیا کے سامنے ایسے کردار پیش کیے جن کی رفتار نبی کی رفتار جیسی، جن کی گفتار نبی کی گفتار جیسی، جن کی صورت نبی کی صورت جیسی، جن کی سیرت نبی کی سیرت جیسی، جو تعداد میں 14 ہیں لیکن سب کے سب یکساں دکھائی دیتے ہیں. صلوات پڑھ دے محمد والے محمد کو. جی سب کی گفتار ایک،
तादाद में 14 है। सबकी गुफ्तार एक, सबकी रफ्तार एक, सबकी सूरत एक, सबकी सीरत एक। नबी और अहले बैत नबी की सीरत क्या है, मोहम्मद और आले मोहम्मद की सीरत क्या है, एक जुमले में इस तरह से अर्ज किया जा सकता है नबी और अहले बैत नबी की सीरत के बारे में। नबी और अहले बैत नबी की सीरत एक जुमले में इस तरह से कहा जा सकता है कि नबी और अहले बैत नबी की सीरत यह है, अल्लाह की इताअत करना, मखलूक खुदा से मोहब्बत से पेश आना। सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद के ऊपर। अल्लाह की इताअत करना और मखलूक के साथ मोहब्बत से पेश आना, ये नबी और अहले बैत नबी की सीरत का खुलासा। और इससे बढ़कर खुशबू खुलू के साथ किसी ने अल्लाह की इताअत और इबादत नहीं की, और इनसे बढ़कर कोई मखलूक खुदा के साथ मोहब्बत से पेश नहीं आया, इनसे बढ़कर मखलूक खुदा के साथ कोई मोहब्बत से पेश नहीं आया। उस हदीस को फिर मैं दोहरा दूंगा आपके सामने। नबी ने फरमाया, अगर तुम्हारे पास ऐसा शख्स जरूरत को लेकर आ जाए जिसे तुम देखो जरूरतमंद वाकियन है, परेशान हाल है, इसकी मदद होनी चाहिए, लेकिन हम मजहब नहीं है, उसका मजहब दूसरा है, हमारा मजहब दूसरा, लेकिन है जरूरतमंद और वो परेशानी को लेकर आया, तो हुजूर ने क्या फरमाया, ये देख करके ये जरूरतमंद तो वाकियन है लेकिन हम मजहब नहीं है, उसे मदद से महरूम मत कर देना। ये सोचकर उसकी मदद करना कि चाहे हम मजहब ना हो, है तो इंसान, और जब इंसान है तो इसका भी हक बनता है कि इसकी भी परेशानी को दूर किया जाए। जुमला फिर दोहरा रहा हूं नबी की हदीस का। और याद रखो, अल्लाह रब्बुल मुस्लिमीन मोमिनीन नहीं है, अल्लाह रब्बुल आलमीन है। वो बाफैज इंसानों को दोस्त रखता है, बेफैज इंसानों को दोस्त नहीं रखता, और ये कहा ही नहीं, करके दिखाया, गैर मुस्लिमों के साथ किस तरह से सलूक किया। हम अपने हकीकी भाइयों के साथ ऐसा नहीं करते जैसे नबी और आले नबी ने अपने दुश्मनों के साथ किया। नमाज मगरबैन से फारिग होकर नबी बैतुल शरफ में आए, मलिकतुल अरब जनाब खदीजा ताहरा ने दस्तरखान पर खाना रखा। अभी नबी का हाथ खाने की तरफ नहीं बढ़ा था कि आपके कानों में करीब से किसी बीमार के कराहने की आवाज आई। नबी ने इंसान की कराह की आवाज को सुना, दस्तरखान से उठे, आवाज के सहारे चलना शुरू हुए, और कुछ दूरी पर जाने के बाद देखा कि अबू जहल का गुलाम जमीन पर लेटा हुआ दर्द से करवटे बदल रहा। किसका गुलाम है? अबू जहल का। अबू जहल का उन्हें नबी के चाहने वालों में, सताने वालों में। नबी का सख्त तरीन दुश्मन अबू जहल उसका गुलाम है जो जमीन पर लेटा हुआ दर्द से करवटे बदल रहा। आप उसके करीब हुए और गुलाम ने आपके कदमों की आवाज को सुना तो कोई मेरे करीब आ रहा, तो गुलाम ने ख्याल किया कि शायद मेरे मालिक ने मेरी बीमारी की इत्तला पाने के बाद किसी को मेरी खबरगिरी के लिए भेजा। क्या सोचा उसने? मेरे मालिक ने मेरी बीमारी की इत्तला पाने के बाद किसी को मेरी खबरगिरी के लिए भेजा। अब गुलाम ने बड़ी उम्मीद के साथ कहा, आने वाले, क्या तुझे मेरे मालिक ने भेजा? क्या कह रहा है गुलाम अबू जहल का? नबी के कदमों की आवाज को सुनकर के कोई मेरे करीब आ रहा है, तो गुलाम ने कहा, आने वाले, क्या तुझे मेरे मालिक ने भेजा? किसका गुलाम है? कह क्या रहा है? आने वाले, क्या तुझे मेरे मालिक ने भेजा है?
बस नबी ने, नबी हकीम वक्त होता है, साहिब हिकमत होता, किताब व हिकमत की तालीम देने आता, नबी ने जुमले में थोड़ी सी तब्दीली की और कहा हां भाई मुझे तेरे मालिक हकीकी ने भेजा, बता क्या चाहता। आने वाले अगर मेरी खबरगिरी के लिए आया, मेरी अहवाल कुर्सी के लिए आया तो सुन मैंने चंद वक्त से कुछ नहीं खाया, भूख की आग है जो मेरे जिस्म के हर एक कतरे खून को जलाकर खुश कर रही है, मेरे लिए खाने का अहतमाम कर, अगर तू मेरी खबरगिरी के लिए आया तो मेरे लिए खाने का अहतमाम कर, मैंने चंद वक्त से कुछ नहीं खाया। नबी वापस हुए, बैतुल शरफ में आए, दस्तरखान से खाना लिया, पलटना चाहा तो जनाब खदीजा ताहरा ने सवाल किया, अल्लाह के रसूल ये खाना लेकर कहां जा रहे हैं? तो खदीजा या अबू जहल के गुलाम के लिए लेकर जा रहा हूं, उसने चंद वक्त से कुछ नहीं खाया। जनाब खदीजा ने सवाल किया, अल्लाह के रसूल ये बाकी खाना क्यों छोड़ दिया? जिस खाने में से कुछ खाना ले लिया बाकी क्यों छोड़ दिया दस्तरखान पर? कहा खदीजा ये तुम्हारे लिए। जैसे ही नबी ने कहा खदीजा तुम्हारे लिए, जनाब खदीजा ने बड़े अदब के साथ कहा अल्लाह के रसूल खाना छोड़े नहीं, सब ले जाएं, इन सालों की खिदमत में मैं भी आपकी शरीक बनना चाहती हूँ, सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद को। इंसानों की खिदमत में मैं भी आपके शरीक बनना चाहती हूँ जी। तो जैसा सलूक उन्होंने अपने दुश्मनों के साथ, गैरों के साथ, अजनबी लोगों के साथ किया, ऐसा सलूक कम से कम अपने अजीजों और कराबतदारों के साथ तो कर लें, सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद को। और जब एक अजनबी और बेगाने का इतना हक है तो अब जरा सोचें साहिबान ईमान के कितने हुकूक हों। ये तो गैर मुस्लिम के साथ नबी ने सलूक किया, अब साहिबान ईमान का कितना हक होना चाहिए, खुद मुनसिफाना तौर से सोच लें आप, ज्यादा होना चाहिए ना साहिब ईमान का अपने अजीजों का। फिर आपने फरमाया कि साहिबान ईमान के मालूम होना चाहिए साहिबान ईमान के एक दूसरे पर सात हक हैं। कितने हक जी? सात हक हैं साहिबान ईमान के एक दूसरे के ऊपर। पहला हक यह है कि अपने ईमानी भाई को जबान से नहीं दिल से दोस्त रखो। पहला हक क्या है? अपने ईमानी भाई को सिर्फ जबान से नहीं बल्कि ताहे से दोस्त रखो। ये नबी का पैगाम है हमारे लिए, हमारा अमल क्या है? हमारा अमल क्या है? हम अपने ईमानी भाइयों को जबान से नहीं, जबान से दावा मोहब्बत है, दिल में इरादा है दुश्मनी, सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद को। माली मदद करने के बदले उसके जितनी जल्दी हो सके दावा दोस्त भी है और यह भी इरादा है कि इसके कारोबारी जिंदगी को हम तबाह कर दें, बर्बाद कर दें। यह हमारा अमल बिल्कुल उसके खिलाफ। तो पहला हक ईमानी भाई का ये कि जबान से नहीं दिल से दोस्त रखो। ईमानी भाई का दूसरा हक यह है कि उसे जिल्लत और हकारत की नजर से नहीं, इज्जत और एहतराम की नजर से देखो। कितने हक हो गए? दो। सुनते भी रहे, जहन में याद भी करते रहे। तीसरा हक ईमानी भाई का यह है कि अगर वो सामने मौजूद ना हो तो ना बुराई करो ना बुराई सुनो। तीन। चौथा हक क्या है ईमानी भाई का? चौथा हक यह है कि अगर वो बीमार हो जाए तो उसकी खबर की नहीं, नहीं। चौथा हक यह है कि उसके माली हालात खराब हो जाएं तो अपने माल से फौरन सहारा दो। पांचवा हक ईमानी भाई का यह है कि अगर वो बीमार हो जाए तो खबरगिरी के लिए जाओ, अहवाल कुर्सी के लिए जाओ,
छठा है यह हक यह है, अगर इंतकाल कर जाए तो उसकी तजदीदो तकफीन में शिरकत करो। जिंदगी खत्म हो गई, हुकूक का सिलसिला रुक जाना चाहिए था। ये अगर वो इंतकाल कर जाए तो उसके तदफीन में शिरकत करो, हक के सिलसिले को, हुकूक के सिलसिले को रुक जाना चाहिए था। लेकिन नबी सादिक ने फरमाया नहीं, सातवां हक ईमानी भाई का ये है कि जब वो इंतकाल कर जाए तो उसे भुलाना नहीं, दुआ खैर के करिए याद करते रहना, उसकी मगफरत के लिए कार्य खैर करते रहना, ये सातवां हक। किसका हक है ये? किसका? ईमानी भाई का। अब मैं सवाल करना चाहता हूं, जब ईमानी भाई का इतना हक है तो सोचो माँ बाप का कितना हक होगा। जब ईमानी भाई का इतना हक है तो सोचो माँ बाप का कितना हक होगा। बस माँ बाप का इतना हक है कि अल्लाह ने अपनी इबादत के फौरन बाद माँ बाप के साथ एहसान करने का हुक्म दिया, वह कजा रब्बो का अल्लाह ताबुदु इल्ला या वो बिल वाले देने एहसाना, पंद्रहवा पारा। साहिबान ईमान, तुम्हें हुक्म दिया जा रहा है अपने रब की इबादत करो, वो बिल वाले देने एहसाना और अपने माँ बाप के साथ किसके साथ एहसान करो। देखिए आयत में ये नहीं है कि माँ बाप जो है नेकूकार हो तब उनके साथ एहसान करो, परहेजगार हो तब उनके साथ एहसान करो, कोई लफ्ज नहीं है, कोई शर्त नहीं है। बिल वाले देने एहसाना, अपने माँ बाप के साथ एहसान करो, वो चाहे जैसी जिंदगी गुजार रहे हो। क्या करो माँ बाप के साथ? एहसान। एहसान कैसे करें? सवाल करने वाले ने सवाल किया, मेरे मौला अल्लाह ने हमें हुक्म दिया है कि माँ बाप के साथ एहसान करो, तो माँ बाप के साथ कैसे एहसान करें हम? एहसान की तारीफ क्या है, एहसान का तरीका क्या है, ये तो बताएं। अल्लाह ने हुक्म तो दिया कि माँ बाप के साथ एहसान करो, लेकिन माँ बाप के साथ एहसान कैसे करें हम? आपने फरमाया सुनो, एहसान की तरह तारीफ ये है कि इसका भी इंतजार मत करो कि माँ बाप अपनी किसी जरूरत को अपनी जबान से बयान करें, उनकी हर जरूरत को उनके इजहार से पहले पूरा कर दो, उनकी हर जरूरत को उनके इजहार से पहले पूरा कर दो, ये एहसान है। सुनने वाले ने कहा मेरे मौला अगर कोई लायक औलाद, नेक औलाद, साले औलाद अपने माँ बाप की हर जरूरत को उनके इजहार से पहले पूरा कर दे तो क्या माँ बाप का हक अदा हो जाएगा उसकी गर्दन से? जो लायक औलाद अपने माँ बाप की हर जरूरत को इजहार से पहले पूरा कर दे क्या उसकी गर्दन से माँ बाप का हक अदा हो जाएगा? आपने फरमाया हक तब भी अदा नहीं होने का, हक फिर भी बाकी रह जाएगा। अल्लाह का रसूल, जो लायक औलाद माँ बाप की हर जरूरत को इजहार से पहले पूरा कर रही है तो हक तो अदा हो जाना चाहिए। आप फरमा रहे हैं हक अदा नहीं होने का, वजह का वजह जो है वो नियत की है। बताओ जरा, माँ बाप जब ज़ईफ होते हैं तो औलाद खिदमत क्या सोचकर करती है? जब माँ बाप ज़ईफी की उम्र को पहुंच जाते हैं तो औलाद, लायक औलाद, साले औलाद, नेक औलाद अपने माँ बाप की खिदमत क्या सोचकर करती है? मौला ये सोचकर करते हैं कि ये ज़ईफ हो गए हैं, अनकरीब इन्हें मौत आया चाहती है, ये हमसे जुदा हुआ चाहते हैं, लिहाजा हम खिदमत की सादा हाजिर कर लें, इन्हें जल्दी मौत आया चाहती है, ज़ईफ हो चुके हैं। आप जरा ये बताओ, जब तुम बच्चे थे माँ बाप ने तुम्हें परवरिश किया तो माँ बाप क्या सोचकर परवरिश करते हैं अपनी औलाद को? मौला माँ बाप को ये सोचकर करते हैं कि हमारा औलाद, हमारे बेटे हमेशा हमेशा सलामत रहें। क्या देखो, औलाद माँ बाप की जब भी खिदमत करती है उनकी खिदमत में माँ बाप के लिए मौत की चाहत होती है, और माँ बाप जब भी परवरिश करते हैं उनकी परवरिश में औलाद के लिए तमन्ना हयात होती है, और मौत और हयात दोनों बराबर नहीं हो सकते, माँ बाप का हक अदा नहीं हो सकता, इसलिए कि दोनों की नीयत का फर्क।
माँ बाप का हक, सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद के ऊपर। इसीलिए हदीस के अंदर कहा गया अल्लाह ने इजाफा ईमान को अपनी मार्फत के अंदर रखा। जितना इंसान को अल्लाह की मार्फत ज्यादा होती है उतना ही उसका ईमान अच्छा होता है। अल्लाह ने इजाफा इल्म को उस्ताद के एहतराम में रखा है। जितना शागिर्द मुखलसाना तौर से उस्ताद का एहतराम करेगा उतना ही उसके इल्म में इजाफा होगा। आप समाअत फरमाते रहते होंगे, समाअत फरमाया होगा। सुकरात जैसे फलसफी को देखने वालों ने देखा कि वो बाप से ज्यादा उस्ताद का एहतराम करता है। सुकरात बाप की इतनी ताजीम नहीं करता जितना उस्ताद का एहतराम करता है, इज्जत करता। किसी ने मालूम किया? अजीम दानिश्वर हम देखते हैं तुम बाप से ज्यादा उस्ताद का एहतराम करते हो, उस्ताद को इज्जत देते हो। हाँ हाँ बेशक ऐसा है। कहा तो फिर बाप से ज्यादा उस्ताद की इज्जत क्यों करते हो, एहतराम क्यों करते हो? क्या इसलिए करता हूं बाप ने मेरे जिस्म की परवरिश की है, उस्ताद ने मेरी रूह को संवारा, ये बाप से ज्यादा एहतराम के लायक। तो अल्लाह ने इजाफा ईमान को अपनी मार्फत में रखा, इजाफा इल्म को उस्ताद की इज्जत में रखा, और अल्लाह ने दुनिया की तरक्की को माँ बाप की खिदमत में रखा। जितना बेटे माँ बाप की खिदमत करने के बाद माँ बाप से दुआ लेते हैं परवरदिगार दुनिया में उतने ही उनके हालात बेहतर से बेहतर बना देता। बस एक रफ्ते मसाइब के तौर पर साहब कबला तशरीफ फरमा है, जो हजरात शरफ ज़ियारत से मुशर्रफ हो चुके हैं उन्होंने कुम के अंदर देखा होगा। ईरान की सबसे बड़ी, बल्कि आलम इस्लाम की इस्लामी सबसे बड़ी लाइब्रेरी है, क्या है? आयतुल्ला मरशी की लाइब्रेरी, सबसे बड़ी लाइब्रेरी इस्लामियात के ऊपर। ठीक है, फरमाया क्या, जितना औलाद अपने माँ बाप की खिदमत ज्यादा करती है और दुआएं लेती है उतना ही अल्लाह दुनिया में उसे राहत व आराम के असबाब फराहम करता है औलाद माँ बाप की खिदमत की वजह से। आयतुल्लाह मराशी कहते हैं, जब किसी ने सवाल किया कि आयतुल्लाह इतनी अजीम लाइब्रेरी कायम करने में आप कामयाब कैसे हुए, कौन सा जज्बा था, किस वजह से इतनी बड़ी लाइब्रेरी बनाने में कामयाब हुए? उन्होंने कहा कुछ और तो नहीं लेकिन एक काम का तो मुझे पता है जिसकी वजह से मैं समझता हूं अल्लाह ने यह अजीम काम मुझसे लिया। अब वो क्या है? आयतुल्ला मरफी कहते हैं कि मैंने बताया मेरे बाप एक मरतबा बीमार हुए, मैंने डॉक्टर से रुजू किया, डॉक्टर को लेकर आया, डॉक्टर बाप को देखने के लिए आए, उन्होंने डॉक्टर ने दवा तजवीज की और दवा तजवीज करने के बाद दवा मंगाने के बाद मुझसे डॉक्टर ने कहा कि अपने वालिद को ये दवा पाबंदी वक्त के साथ देना, जिस वक्त जो दवा का वक्त है उसी वक्त पर दवा को देना है, उसमें ताखीर नहीं करना। कहता मैं पाबंद रहा, लेकिन एक रोज जब दवा का वक्त आया और मैं वालिद साहब के सराहाने पहुंचा, कमरे में पहुंचा तो मैंने देखा वो महवे आराम है, सोए हुए वालिद सोए हुए हैं। वो कहते हैं कि अब मैं परेशान था, अगर जगाता हूं तो बेअदबी है बाप को सोते से जगाना, और अगर नहीं जगाता तो दवा जो है वक्त के ऊपर नहीं मिलेगी, डॉक्टर की तादीर है वक्त के ऊपर दवा देना। अब ये परेशान थे कि क्या करूं, फौरन कहते हैं आयतुल्लाह मरशी मेरे जहन में ख्याल आया और मैंने बाप को आवाज नहीं दी बल्कि मैंने आगे बढ़ने के बाद बाप के कदमों का बोसा ले लिया, मैंने बाप के कदमों को चूमा और बाप की आंख खुली और मुझे बोसा लेते हुए देख कर प्रभु उन्होंने अल्लाह के हुजूर में दुआ दी, परवरदिगार मेरे इस बेटे को तौफीक दे कि दीन का बड़ा काम कर सके। ये मेरे बाप की दुआ है जिसकी वजह से मैं इतनी अजीम इबादत करने में कामयाब हुआ। तो अल्लाह ने दुनिया की तरक्की को माँ बाप की खिदमत में रखा।
बस अजीजों जरूरत है कि अगर हम अज़ादारी करते हैं तो मकसद के साथ करें। देखिए आज भी, और आज भी नहीं बल्कि खुद इमाम अली मकाम के हयात में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के चाहने वाले उस वक्त भी थे, आज भी नहीं, दो तरह के चाहने वाले थे उस वक्त भी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के चाहने वाले आज ही नहीं बल्कि आज भी चाहने वाले हैं, मजलिस करेंगे, मातम करेंगे, नजर व नियाज पर खूब खर्च करेंगे, और परवरदिगार तौफीक अता फरमाए कि हम और खर्च करें, इससे ज्यादा खर्च करें। लेकिन वो नजर व नियाज पर खर्च तो करेंगे पूरी बुरी रात महफिलों में और शब्बेदारियों में जागे तो जरूर हैं, लेकिन जब नमाज का वक्त आ जाएगा तो सो जाएंगे। या हुसैन ने कहा इंसानों की भलाई के लिए भी काम करो, वो नहीं करने के। जिस तरह से याद चाहने वाले हैं ऐसे बहुत से, ऐसे इमाम की जिंदगी में चाहने वाले भी मौजूद थे, एक नहीं थे। ये मैं सामने की मिसाल दे रहा हूं, बिल्कुल सामने की। जब इमाम अली मकाम हुसैन इब्न अली मदीने को छोड़ा चाहते थे, मदीने को खैराबाद किया चाहते थे, मदीने से निकला चाहते थे, तो मदीने वाले बेचैन थे कि नहीं थे, परेशान थे कि नहीं थे? बेचैन थे, परेशान थे, आंखों में आंसू थे, और आने के बाद कह रहे थे कि फातिमा ज़हरा के लाल इन हालात में आप मदीने को ना छोड़ें, मदीने में रहें। तुमने रोका तो नहीं रोका? बहुत से मना कर रहे थे, मौला जाए नहीं, हम आपके चाहने वाले मौजूद, आप जाए नहीं, यही रहे मदीने में। सबकी आंखों में आंसू थे, सब जाने से मना कर रहे थे। क्या कह रहे थे ये जिनकी आंखों में आंसू थे, जो रो रो कर इमाम को अलविदा कह रहे थे और इमाम को मशवरा दे रहे थे कि आप जाए नहीं, ये इमाम के चाहने वाले थे कि नहीं थे? ये क्या इन्हें यही कहना चाहिए था कि आप मौला ना जाएं, उनसे बाना तौर से बताएं? अगर ये हुसैन इब्न अली के चाहने वाले थे तो क्या इन्हें यही कहना चाहिए था मौला हालात बुरे हैं आप मदीने से ना जाएं? क्या इन्हें यही कहना चाहिए था? इन्हें कहना चाहिए था फातिमा जहरा के लाल नबी के नवासी, अगर आप मदीने को छोड़ रहे हो तो मदीना रहने के लायक ना है, हम भी आपके साथ चलते हैं। अगर ये इमाम के सच्चे चाहने वाले थे तो इन्हें ये नहीं कहना चाहिए था मौला आप मदीने को ना छोड़ें, बल्कि कहना चाहिए था मौला अगर आप मदीने से जा रहे हैं तो फिर मदीना रहने के लायक नहीं है, हम भी आपके साथ चलते हैं। ये तो कह रहे थे कि मौला आप मदीने से न जाएं, लेकिन ये कोई नहीं कह रहा कि हम भी आपके साथ चलते हैं। इसका मतलब ये है कि ये मदीने वाले इमाम के चाहने वाले तो थे लेकिन इमाम के मकसद के शरीक नहीं थे, तहरीक में शरीक नहीं थे, इमाम आले मकाम की तहरीक में शरीक नहीं थे, वरना ये कहते कि मौला हम भी आपके साथ चलेंगे। और जो करबला के अंदर आ गए थे हुसैन के चाहने वाले, ये उनसे शबे आशूर में मौला फरमा रहे कि तुम चले जाओ, मैं मुझे तुम्हारी वफाओं पर एतबार है, मैं तुमसे खुश हूं, राजी हूं, तुम चले जाओ। इमाम उनसे कह रहे थे कि चले जाओ, और वो क्या कह रहे थे, मौला जाने के लिए कहते हैं, अपनी तलवारों से अपनी गर्दन या कलम कर लेंगे लेकिन कदमों को छोड़कर नहीं जाएंगे। तो ये भी हुसैन के चाहने वाले थे, मदीने वाले भी चाहने वाले थे, लेकिन मदीने वाले सिर्फ हुसैन के फजाइल से मोहब्बत करते थे, तहरीक में शरीक नहीं थे। और जो करबला के अंदर हुसैन के साथ आ गए थे वो हुसैन से मोहब्बत भी करते थे और हुसैन के मकसद और तहरीक के भी शरीक थे। अब साहिबान मुताला है, साहिबान समाज है, मदीने वाले जो इमाम के चाहने वाले थे और जिनकी आंखों में आंसू थे, जो रो रो कर रुखसत कर रहे थे, उनकी तारीफ में इमाम अली मकाम ने एक जुमला नहीं कहा। मदीने से लेकर करबला तक के पूरे हालात देख लें, इमाम सईद सज्जाद की जिंदगी तक देख लें,
इमाम ने किसी मौके पर नहीं कहा कि मदीने वाले मेरे ऐसे चाहने वाले थे कि मुझे रो रो कर अलविदा कर रहे थे, रुखसत कर रहे थे। एक जुमला मदीने वालों की तारीफ में नहीं कहा इमाम ने। और जो करबला में मकसद के शरीक थे, जो करबला में मकसद के शरीक थे, उनके लिए कहा ऐसे साथी ना मेरे बाबा को मिले, ना मेरे नाना को मिले, ना मेरे भाई को मिले। और कहा करबला के शहीदों, तुम पर मेरे माँ बाप कुर्बान। ये उन लोगों के लिए कहा जो हुसैन के फजाइल को भी मानते थे और हुसैन के मकसद में भी शरीक थे। तो अजीजों, अगर हुसैन का चाहने वाला बनना है तो मोहब्बत के साथ मकसद में शरीक होने की कोशिश करें ताकि हमारा माशरा बेहतर माशरा हो जाए, हमारा समाज बेहतर समाज हो जाए, हमारी जिंदगी बेहतर जिंदगी हो जाए। बस अजीजों, उसके बाद इमाम ने, मैंने अर्ज किया कि दिल भर कर इबादत परवरदिगार कर लो, ये जिंदगी की आखिरी रात है। सुबह आशूर नमंगार हुई, शहादत का सिलसिला जारी हुआ। मैंने एक जुमला आपके सामने कहा था मसाइब को मरबूत करते हुए कि शबे आशूर में सकीना और असगर इतने प्यासे थे, उसे आपने समाप्त फरमा लिया पहली मजलिस में। हुसैन की बेटी सकीना कहती है कि शबे आशूर में जब प्यास मेरे ऊपर ज्यादा हुई तो मैंने बनी हाशिम के खेमों को देखा, शायद किसी खेमे में थोड़ा सा पानी मिल जाए। और जब खेमों को देखती हुई मैं उस खेमे में मौजूद, जो मेरी माँ बाप का खेमा था, तो मैंने देखा मेरी माँ गहवारे के करीब बैठी हुई है, बच्चे को जुम्बिश दे रही, गहवारे को जुम्बिश दे रही ताकि बच्चे को करार आ जाए। और कहती है कि जब भी मेरा भैया खामोश नहीं हुआ तो मैंने देखा मेरी माँ ने मेरे भैया को गहवारे से उठाया, सीने से लगाया, खेमे में टहलना शुरू किया। और ये कहती जाती थी, टहली जाती है, मेरे बाबू उस बच्चे को कैसे करार आ जाए जिससे न माँ का दूध मिला हो न कतरे हाथ मिला। आप मुतवज्जो हो गए और फरमाए जब शबे आशूर में प्यास की वजह से सकीना और असकर का ये आलम है तो सुबह आशूर तक की हालत हुई होगी। और जब सुबह आशूर तक कर्नाला हो जाए तो सोचो असरे आशूर तक असगर कितना प्यास हो गया, सकीना कितनी प्यास असरे आशूर तक। यही वजह अली तो हुसैन ने अपने किसी जानसार के लिए, अपने किसी साथी के लिए नहीं कहा मेरे बच्चे प्यासे हैं थोड़ा सा पानी दे दो, लेकिन असगर के लिए कहा मेरा बच्चा प्यासा है थोड़ा सा पानी दे दो। क्या कह रहे थे हुसैन, ये मेरा बच्चा प्यासा है थोड़ा सा पानी दे दो। कितनी उम्र है असगर की, 6 महीने की। हमारे घरों में 6 महीने के बच्चे हम देखते हैं, एक 6 महीने के बच्चे को कितना पानी पिलाया जाता, एक 6 महीने के बच्चे को क्या प्याले से, काशे से, गिलास से पानी पिलाया जाता नहीं। 6 महीने के बच्चे को माँ अपनी उंगलियां पानी में तर करने के बाद अपनी उंगलियों को माँ बच्चे के मुंह में देती है। 6 महीने के बच्चे को गिलास से पानी नहीं पिलाया जाता बल्कि चंद कतरे पानी के दिए जाते हैं। मौला कह रहे थे मैं तुमसे कासा है आपका सवाल नहीं कर रहा है, गिलास पानी का, मेरे बच्चे को पानी के चंद कतरे दे दो। चलो हुसैन की मजलूम के अंदाजा देखे साहिबा ने एहसास है। मैं फिर जुमला कहना चाहता हूँ अजीजों, अगर अभी मस्जिद से बाहर, इमाम बारगाह से बाहर एक अजनबी शख्स, नावाकिफ शख्स, देहात का कोई शख्स, मर्द या चाहे औरत, एक छोटे से बच्चे को गोदी में लेकर आ जाए और वो यहां रुक कर ये कहे बाहर मेरा बच्चा प्यासा है थोड़ा सा पानी दे दो, हर एक जो है पानी देने के लिए दौड़ पड़ेगा, चाहे मर्द हो, औरत हो, हिंदू हो, मुस्लिम हो, जो भी सुनेगा वो आगे बढ़ने के बाद कहेगा तेरा बच्चा प्यासा नहीं रहेगा, सब पानी लेकर आ जाए। हाय हुसैन की मजबूरी का अंदाजा करें, बच्चे के लिए पानी का सवाल कर रहे हैं चंद कतरा है आपका। और कहा जा रहा है कि हुसैन अगर तमाम जमीन पानी पानी हो जाए तो तुम्हारे बच्चे को कतरा है आप नहीं दिया जाएगा। बस ये कहकर एक मरतबा हुसैन ने जुमले को सुना, आवाज दी मेरे चाहने वालों, काश वो आशूर मैदान करबला में नहीं होते
और तुम देखते कि मैं अपने बच्चे के लिए पानी का किस तरह सवाल कर रहा हूं और मुझे क्या जवाब दिया जा रहा है। खुदावंदा हमारी इस इबादत को कबूल फरमा, तौफीक करामत फरमा, मोहब्बत अहले बैत के साथ तालीमात अहले बैत पर अमल करने की तौफीक करामत फरमा, हमारे मरहूमीन की मगफरत फरमा, हमारे बच्चों को दौलत इल्म से माला माल फरमा। एक बार सूरह अलहम्द और तीन बार सूरह तौहीद की तिलावत फरमा कर उसका सवाब मरहूम हाजी महबूब भाई मर्चेंट, मरहूम हाजी मोहसिन भाई केशवानी, मरहूम हाजी गुलाम अब्बास साहब केशवानी, मरहूम डॉक्टर कपासी साहब के अरबा को उन सूरों का सवाब इस साल फरमाने। बस एक गुजारिश और है कि सूरह फातिहा का तिलावत पढ़ कर उसका सवाब जमात के जुमला मरहूमीन की अरवाह को इरसाल फरमा दे। अल्लाह।